Hello students, welcome back. Welcome to Easy Biology Tutorials. Now we are going to start with the new chapter, and the name of this chapter is Neural Control and Coordination. In this chapter of Neural Control and Coordination, we are going to read about the brain, the spinal cord, and the nerves. How our brain sends the stimulus to all parts of the body, and how our body reacts with every kind of stimulus. So this is neural control and coordination. Let us start with the neural control and coordination chapter. Nerves are the neural system. It is a system that controls and coordinates the body activities, conducts and integrates the information and respond to the stimuli. Okay, so basically this consists of that how our body is responding to the stimulus that we are getting from the outside or the environment. It includes the brain, the spinal cord, and the nerves. It is made up of specialized cells known as neurons. Our whole nervous system is made up of neurons. Yes, you have to remember that. Basically in the nervous system can the brain, spinal cord, and nerves, and it is made up of specialized cell known as neurons. Now, next. Neuron is the structural and functional unit of the nervous system. It has basically three main parts: the cell, the dendron, and the axon. The cell body is also known as the cyton. Then comes the dendron, and then comes the axon. Now, you have already read about this neuron or the structure of the neuron or the nerve cell. This is the basically nerve that I am talking about. This is having a cell body. Cell body is having nucleus within itself, and this is this elongated part of this is known as axon, and these are the dendrites. Basically, these are the branching of the neuron, and these are the dendrites. Basically, it consists of the synaptic knob. Synaptic knob क्या करती है? Acetylcholine secrete करती है, जिससे हमारा nerve function आगे चलता रहता है. So cell body consists of the cytoplasm, cell organelles, and the nissl granules on the granular bodies. And as you can draw the structure of the cyton very well, I know it consists of the cytoplasm, the cell organelles, and the nissl granules. Yes. Now up to the next part, that is dendron. Dendron are the short fibers that project out of the cell body. The sub branches of dendron are called dendrites. They transmit impulses towards the cell body. Students, ये देखो, these are the dendrons. तो dendron से कोई भी impulse आएगी, वो towards the cell body भेजेगी. And axon से अगर कोई भी impulse आएगी, तो वो away from the cell body send करेगी. ठीक है, तो आपको यही याद रखना है. That dendron are basically the short fibers that project out of the cell body, and they send the impulse towards the cell body. Next part and the last part is axon. Axon is a long fiber which transmit the impulses away from the cell body. The branching of axon is known as axonite, and this is basically axonite. Each axonite ends as a bulb-like structure known as synaptic knob. Synaptic knob होता क्या है students? Synapse जो होती है, nerves के बाद एक space present होती है. It can be in the neuromuscular junction or the neuro-neuro junction. ठीक है, तो synapse basically वो चीज होती है जो होती है उसमें एक space और cavity. ठीक है, and synaptic knob मतलब ये जो axonites हैं, these are leading to the synapse. तो इसके जो bulb like ending है, इसको क्या बोल देते हैं? Synaptic knob. Now as you have seen the basic, okay, now as you have seen the basic
structure of the neuron. इसके बाद हमारे पास क्या आएंगे types of neurons. After the structure of the neuron, we are having types of neuron. The types of neuron are the unipolar neuron, the bipolar neuron and the multipolar neuron. Students, जो अभी हमने पढ़ा था that was a multipolar neuron. Multipolar neuron consists of one axon and two or more dendrons. It is found in the cerebral cortex. The major part of the brain is the cerebellum. Cerebral के अंदर ये जो multipolar neuron है वो मिलते हैं. Next is a bipolar neuron. It consists of the one axon and one dendron. It is found in the retina of the eye. It is bipolar. Then is the unipolar neuron. Unipolar means it consists of only one axon and it is uni. हाँ जी. So, according to the structure of the neuron, neuron is divided into three types: multipolar, bipolar, and unipolar neuron. Now let us go to the next part. On the basis of myelination present between the axon, myelinated fibers are present here. Then that kind of axon is known as myelinated axon and non-myelinated axon. ठीक है? There are two types of axons, myelinated axon and the non-myelinated axon. Yes. So myelinated axon consists of, it is enveloped with the Schwann cells, which forms a myelin sheath around the axon. Myelin sheath hoti kya hai? Schwann cells ki bani hoti hai and ye axon ke around present hoti hai. And this, these kind of myelinated axons jo hai, wo spinal and the cranial nerves ke andar milte hai, matlab peripheral nerves ke andar nahi milte hai. This is a white color area and it is formed of myelinated nerve fiber. It is also known as the white matter. So students, white matter जहाँ पे भी present होगा हमारे brain में and spinal cord में दो types के matters होते हैं, white matter and the grey matter. जो white matter है उसमें क्या होते हैं, they consist of myelinated fibers. Myelinated fibers are made up of myelin sheath and it forms the outer covering around the axon. ठीक है जी? So that was all about the myelin fibers. हाँ जी. Gaps between two or edges and myelin sheaths are called root nodes of Ranvier. ये देखो students, now you are able to see in this diagram. ये diagram देखो, this is the axon. Axon के around myelin sheath present है. This is the myelin sheath. And दो myelin sheath के अंदर ये वाली जो space present है, this is known as the node of Ranvier. So you have to remember what is the myelinated axon, non-myelinated axon, what is the nodes of Ranvier. So this all is important for you to understand the structure of the nerve fibers. Hanji. In the non-myelinated axon, Schwann cells are present, but there is no myelin sheath. ठीक है? Schwann cells जरूर present होते हैं, लेकिन myelin sheath नहीं present होती है. These are grey colored, and इसको हम grey matter भी बोलते हैं. ये autonomous and somatic neural system में present है. Of course, brain में myelinated and non-myelinated दोनों type of axon present होते हैं, लेकिन peripheral nervous system के अंदर only non-myelinated axons ही present होते हैं. So you have to remember. Now up to the next topic, that is generation and conduction of impulse, nerve impulses. How is a nerve impulse generated and conducted? There are three steps of nerve transmissions.
The first step is maintenance of the resting membrane potential. उसके बाद action potential होता है and third is propagation of action potential. ये देखो students यहाँ पे लिखा हुआ है that impulse transmission is electrochemical. मतलब कि उसमें electricity भी काम करती है and chemical है जो वो भी काम करता है. ठीक है? So impulse transmission is electrochemical. It consists of three steps. सबसे पहले क्या होता है कि हमें जो रेस्टिंग पोटेंशियल है उसको मेंटेन करना पड़ता है. इलेक्ट्रोकेमिकल का मतलब इलेक्ट्रिसिटी भी काम कर रही है एंड केमिकल भी काम कर रहे हैं उसमें. सो इंपल्स ट्रांसमिशन इज इलेक्ट्रोकेमिकल एंड देयर आर थ्री स्टेप्स, द मेंटेनेंस ऑफ रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल, द एक्शन पोटेंशियल एंड प्रोपोगेशन ऑफ द एक्शन पोटेंशियल. कि अगर एक्शन पोटेंशियल बन गया, एक्शन पोटेंशियल का मतलब है कि स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड कर रही है हमारी नर्व्स. इफ दिस एक्शन पोटेंशियल इज जनरेटेड तो वो क्या करेगा, आगे प्रोपगेट करेगा. यस. सो फर्स्ट, इन द फर्स्ट स्टेप्स वी आर गोइंग टू रीड अबाउट द मेंटेनेंस ऑफ रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल. ये होता क्या है स्टूडेंट्स, इसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि बेसिकली व्हाट इज द परमिएबिलिटी और टोनिसिटी ऑफ द नर्व सेल. हमें पता है कि हर सेल की एक टोनिसिटी होती है, मींस आइदर द सेल इज हाइपोटोनिक और द सेल इज हाइपरटोनिक. ठीक है? सो दिस इज द टोनिसिटी ऑफ द सेल. हां जी, तो देखो, न्यूरल मेम्ब्रेन कंटेन्स वेरियस सिलेक्टिवली परमिएबल आयन चैनल्स. इसमें आयन चैनल्स होते हैं. ये देखो, दिस इज द आयन चैनल, ये आपको दिख रहा है. दिस इज द आयन चैनल, दिस इज द आयन चैनल एंड दिस इज द आयन चैनल. पहली बात तो आयन चैनल्स होते हैं जब एक न्यूरॉन रेस्ट कर रहा है. ठीक है? कोई भी न्यूरॉन हो सकता है, हमारे पैर का न्यूरॉन है, हमारे आर्म का न्यूरॉन है, हमारे फेस का न्यूरॉन है. इफ वन न्यूरॉन इज रेस्टिंग तो न्यूरॉन इम्पल्स नहीं कंडक्ट कर रहा. द एक्सोनल मेम्ब्रेन, एक्सॉन की जो मेम्ब्रेन है स्टूडेंट्स, उस टाइम पे बहुत ज्यादा परमिएबल होती है पोटेशियम की तरफ एंड सोडियम की तरफ इनपरमिएबल होती है. ठीक है? एंड इनपरमिएबल टू द नेगेटिवली चार्ज्ड प्रोटीन्स आल्सो. ठीक है? एक्सोप्लाज्म के अंदर नेगेटिवली चार्ज्ड है पार्टिकल्स ऑलरेडी प्रेजेंट है, आपको दिख रहे होंगे. दिस इज द इनर पार्ट एंड दिस इज द आउटर पार्ट. आउटर पार्ट में सोडियम बाहर पड़ा है और इनर पार्ट के अंदर जो पोटेशियम है वो अंदर पड़ा है. लेकिन ये जो नेगेटिव चार्जेस है ना स्टूडेंट्स, ये बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, दे आर इम्परमीएबल. ठीक है? जब हमारा न्यूरॉन क्या कर रहा है, रेस्ट कर रहा है. ठीक है? ये चीज, ये कंडीशन आपको समझ आ गई. द फर्स्ट थिंग इज, ये पोटेशियम अंदर जा सकता है, एनए अंदर नहीं जा सकता. एंड जो नेगेटिव चार्जेस अंदर पड़े हैं वो भी बाहर नहीं आ सकते. हाँ जी. Therefore, concentration of K plus, मतलब कि पोटेशियम का जो कॉन्सेंट्रेशन है ज्यादा है एंड नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स का भी जो कॉन्सेंट्रेशन है वो ज्यादा है एंड सोडियम का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ही ज्यादा लो है. अंदर वाली साइड की बात कर रहे हैं कि नेगेटिव चार्जेस भी ज्यादा है, पोटेशियम भी ज्यादा है, लेकिन सोडियम बहुत ज्यादा लो है. द फ्लूइड आउटसाइड द एक्सॉन कंटेन्स लो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पोटेशियम एंड हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ, बाहर की तरफ क्या है, पोटेशियम कम है और सोडियम क्या है, ज्यादा है. तो इसकी वजह से क्या हो गया, कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट. कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट का मतलब होता है कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंस. हाँ जी, ठीक है? कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट मीन कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंस. अब देखो, अंदर वाली साइड किसका कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, पोटेशियम का, और बाहर वाली साइड किसका कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, सोडियम का. ठीक है? अब हमारे न्यूरॉन्स के अंदर कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंस हो गया है. नेक्स्ट स्टेप में क्या हो रहा है स्टूडेंट्स, मेंटेनेंस ऑफ द रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल. मतलब द आयनिक ग्रेडियंट्स आर मेंटेन्ड बाय एक्टिव ट्रांसपोर्ट ऑफ आयन्स. ये जो आउटर जो है सरफेस, दैट इज पॉजिटिवली चार्ज, इनर सरफेस है वो नेगेटिवली चार्ज है. ये है क्यों, क्योंकि तीन एनए बाहर जा रहे हैं एंड दो के
अंदर आ रहे हैं। दोनों पे चार्ज कितना होता है, वन एंड वन, क्योंकि दोनों की वैलेंसी वन होती है, ठीक है। तो बाहर तो कौन जा रहा है, दो आयंस जा रहे हैं, तीन आयंस जा रहे हैं, अंदर कौन आ रहा है, दो दो आ रहा है। तो कंपैरेटिवली क्या हो गया, अंदर का टेम्परेचर, अंदर का जो चार्ज हो गया दैट इज माइनस वन, अंदर का चार्ज हो गया लेस। तो इस पंप को हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, सोडियम पोटेशियम पंप। इट ट्रांसपोर्ट्स 3 Na आउटवर्ड्स फॉर 2K इनटू द सेल। 2K अंदर आ रहे हैं, 3K बाहर जा रहे हैं, एंड दिस इज द सोडियम पोटेशियम पंप। आपको क्वेश्चन आएगा व्हाट इज सोडियम पोटेशियम पंप, यू हैव टू रिमेम्बर व्हाट इज Na पंप, ठीक है जी। सो यू हैव टू रिमेम्बर दैट Na पंप के अंदर क्या होता है, 3 सोडियम बाहर, 2K अंदर, हाँ जी। एज अ रिजल्ट आउटर सरफेस तो हो जाती है पॉजिटिव और इनर सरफेस हो जाती है नेगेटिव। एंड ये क्या होता है रेस्टिंग पोटेंशियल का, हमारा पोटेंशियल डिफरेंस, कि अंदर वाली साइड चार्ज कितना है, माइनस वन। दिस इज द रेस्टिंग पोटेंशियल डिफरेंस। जब हमारी न्यूरॉन रेस्ट कर रही है, जब हमारा न्यूरॉन्स है वो कोई काम नहीं कर रहे हैं। आप ये बोल सकते हो कि हमारे न्यूरॉन्स रेस्ट कब कर रहे होते हैं, जब हम सो रहे होते हैं हमारे न्यूरॉन्स क्या करते हैं, रेस्ट करते हैं, कोई काम नहीं करते हैं उस टाइम पे, ठीक है जी। ये समझ आ गया। नाउ लेट अस गो टू द नेक्स्ट स्लाइड स्टूडेंट्स। नेक्स्ट स्लाइड के अंदर हमारा एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो रहा है। व्हेन अ स्टिमुलस इज अप्लाइड द मेम्ब्रेन एट साइट ए बिकम्स परमिएबल टू Na+। अब कोई स्टिमुलस आ गया, कोई स्टिमुलस आ गया का मतलब क्या हो गया कि हमारे दिमाग में कुछ, हमने कुछ ऐसा देख लिया, ठीक है। लाइक मैंने कुछ देख लिया कि कुत्ता मेरी तरफ भाग के आ रहा है, तो मैं क्या करूंगी, मैं भी भागना शुरू कर दूंगी, या फिर मैं उस तरीके से रिएक्ट करूंगी कि मैं डॉग को अवॉइड कर सकूं। अगर मैं घर के अंदर हूं तो मैं दरवाजा बंद कर लूंगी। ये क्या हो गया, एक्शन पोटेंशियल। एक्शन पोटेंशियल में नर्व्स काम करेंगी। अब देखो नॉर्मल सिचुएशन में क्या हो रहा था, Na के पंप काम कर रहा था, 3 Na बाहर, 2K अंदर। अब ये देखो हमारी जो इनर मेम्ब्रेन हो गई, जब हमने एक्शन पोटेंशियल जनरेट करना, हमारी इनर मेम्ब्रेन क्या हो गई, Na+ आयंस को परमिएबल हो गई, इनफ्लक्स मतलब इनकमिंग ऑफ Na आने लगी हमारे सेल के अंदर, न्यूरॉन सेल के अंदर। यहाँ पे जिस चीज को, जिस पॉइंट को इन्होंने हाईलाइट किया हुआ है, उस पॉइंट के अंदर हमारे क्या जा रहे हैं, सोडियम आयंस अंदर जा रहे हैं। एंड अब पोलैरिटी यहाँ पे, जहां पे एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ, यहाँ पे एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ, बाकी सारी साइड पे क्या चीज हो गई हमारी, पॉजिटिव। अंदर वाली साइड क्या हो गई, यहाँ पे अंदर वाली साइड पॉजिटिव, बाकी सारी जगह पे सेम है नेगेटिव। मतलब जिस जगह पे एक्शन पोटेंशियल शुरू हुआ उस पे क्या हो गया, हमारा चार्ज जो था वो रिवर्स हो गया। पहले क्या था, पॉजिटिव बाहर नेगेटिव अंदर, अब क्या हो गया, नेगेटिव बाहर पॉजिटिव अंदर, हाँ जी। इसको हमने क्या बोल दिया, रिवर्सल ऑफ द चार्ज। अब जब रिवर्सल ऑफ द चार्ज हो जाता है तो उस सिचुएशन को क्या बोलते हैं, डीपोलराइजेशन। सो व्हाट इज डीपोलराइजेशन, डीपोलराइजेशन का मतलब है रिवर्सल ऑफ द चार्ज इन द एक्सॉन मेम्ब्रेन। नाउ द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस ड्यूरिंग डीपोलराइजेशन अक्रॉस द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज कॉल्ड एक्शन पोटेंशियल। तो स्टूडेंट्स अब हमारे यहाँ पे दो क्वेश्चन सॉल्व हो गए। एक्शन पोटेंशियल का जो पोटेंशियल है वो कितना है, पॉजिटिव, दैट इज पॉजिटिव। और रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल क्या था, माइनस वन। रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल था माइनस वन। डीपोलराइजेशन क्या होता है, जब हमारा चार्ज रिवर्सल हो जाता है इनसाइड द एक्सॉन, दिस इज नोन एज डीपोलराइजेशन, हाँ जी। अब नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं, क्या बताया गया है यहाँ पे देखते हैं। अब हो जाएगी हमारी प्रोपगेशन। स्टूडेंट्स अब देखो जो चार्ज का रिवर्सल है ना, ये बहुत ही कम टाइम के लिए होता है, ठीक है, बहुत ही स्मॉल टाइम के लिए, अगर मैं बोलूं तो वेरी लेस। एट साइड्स अहेड बी,
यहाँ पे हमारा एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ एंड यहाँ पे क्या है बी पॉइंट है. एज अ रिजल्ट करंट फ्लोस, करंट कौन से डायरेक्शन में फ्लो होता है स्टूडेंट्स, फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव. करंट हमेशा जो है हमारा फ्लो होता है पॉजिटिव टू नेगेटिव, तो करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा. जिधर वाली साइड पे पॉजिटिव है उधर वाली साइड क्या हो जाएगा, नेगेटिव वाली साइड पे मूव करना शुरू कर देगा. और जो पीछे वाली डायरेक्शन में है वो सब क्या होना होना शुरू हो जाएगा, नॉर्मल. देखो एट द साइड्स अहेड साइट बी आउटर सरफेस इज पॉजिटिव एंड इनर सरफेस इज नेगेटिव. एज अ रिजल्ट अ करंट फ्लोज ऑन द इनर सरफेस फ्रॉम साइट ए टू साइट बी. ऑन द आउटर सरफेस करंट फ्लोज फ्रॉम साइट बी टू साइट ए टू कंप्लीट द सर्किट. ठीक है, अब हमारा सर्किट क्या हो गया, कंप्लीट हो गया. इस डायग्राम के अंदर स्टूडेंट्स देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारा एक्शन पोटेंशियल जनरेट यहाँ पे क्या हो गया, वो फैलना शुरू कर गया एंड यहाँ पे क्या हो गया, वो नॉर्मलाइज करना शुरू कर गया. ठीक है जी, तो डीपोलराइजेशन से क्या हो गई, रीपोलराइजेशन. हेंस द पोलैरिटी इज रिवर्स्ड एंड द एक्शन पोटेंशियल इज जनरेटेड एट द साइट बी एंड एक्शन पोटेंशियल एट ए arrives at site B. अब ये जो हमारा action potential है वो इस direction में जा रहा है और पीछे वाली साइड मतलब यहाँ वाली साइड पे जो भी action potential था that is becoming normal. हाँ जी, so propagation of the action potential के अंदर हमने क्या पढ़ा, the sequence is repeated along the axon and the impulse is conducted. The rise in the permeability to Na plus is extremely short-lived, जिसकी वजह से जो Na plus ions हैं वो दोबारा से बाहर निकल जाते हैं and K plus ions की permeability दोबारा normal हो जाती है. Immediately K plus diffuses outside the membrane and restores the resting potential. Students देखो, action potential generate होते ही जब वो एक जगह से दूसरी जगह पे pass हो गया propagates. Resting potential is maintained. ठीक है students, resting potential को हम क्या बोलते हैं, polarized neuron. जब action potential शुरू हो गया उसको हम क्या बोलेंगे students, depolarization. And जब एक्शन पोटेंशियल से दोबारा रेस्टिंग पोटेंशियल मेंटेन होना शुरू हो गया उसको हमने क्या बोल दिया, व्हेन इट कम्स बैक टू नॉर्मल, उस सिचुएशन में हमने क्या बोल दिया, रीपोलराइजेशन. रीपोलराइजेशन, सो इन द केस ऑफ जनरेशन एंड कंडक्शन ऑफ नर्व इंपल्सेस हमने पढ़ा दैट फर्स्ट ऑफ ऑल द नर्व इज पोलराइज्ड. उसके बाद क्या हो जाती है, डीपोलराइजेशन. उसके बाद क्या हो जाती है, रीपोलराइजेशन. सो स्टूडेंट्स यू हैव टू रिमेंबर दैट. इसके बेस पे आपको क्वेश्चंस करने हैं, व्हाट इज रीपोलराइजेशन, हाउ इज रेस्टिंग पोटेंशियल रिस्टोर्ड again, explain the sequence of depolarization, repolarization and polarization. तो student sequence में आप क्या लिखोगे, I'll give you 2 minutes to solve this question, उसके बाद I'll tell you the answer.
हाँ जी, फर्स्ट ऑफ ऑल आवर मेम्ब्रेन इज पोलराइज, देन इट बिकम्स डी पोलराइज्ड, देन इट अगेन बिकम्स री पोलराइज्ड। स्टूडेंट्स, इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन ये है, व्हाट विल हैपन इफ देयर इज नो रिपोलराइजेशन। अगर कोई भी रिपोलराइजेशन नहीं होगी तो क्या होगा? ओके स्टूडेंट्स, सो दैट वाज ऑल अबाउट टुडेज टॉपिक। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम सिनैप्टिक ट्रांसमिशन ऑफ इंपल्सेस करने वाले हैं, एंड देन वी आर गोइंग टू रीड द फर्दर थिंग्स। आई होप यू गॉट द टॉपिक। कोई भी डाउट है यू कैन कमेंट और यू कैन आस्क मी। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।